ओए, मुझे ना एक मैजिकल पेंसिल मिली है जिससे हम कुछ भी लिखेंगे ना सच हो जाएगा। चल ना, ऐसे थोड़ी ना चीजें सच हो जाती हैं। अरे सच में, मैं तुझे प्रूव करके दिखाती हूँ। दिखा। तेरे अकाउंट में 1 लाख बैलेंस आ जाए। अच्छा, अभी आया तो नहीं। आ गई। हाँ तो तेरे मौसा जी बैठे हैं ना बैंक के अंदर, जो इतनी जल्दी 1 लाख रुपए भेज देगा। इधर हम जैसे कोई फटकर 4 हुई पड़ी है 1 लाख रुपए कमाने में, और तुझे वीडियो में काला जादू करना है। अबे चमन चलगुंजे, वो सिंपल सा एक पेन है, चिराग से निकला हुआ जिन नहीं, जो तुम्हारी हर इच्छा पूरी करेगा। बताओ यार, यूट्यूब का मजाक ही बना दिया इन लोगों ने। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।